हेलो भाई। हेलो ब्रदर। भाई आपण केमती कोन हम ऑफिस रो एड्रेस पाइला केमती कोन आपण हम सर्विस लागला? ये लैपटॉप रे टिके इश्यू आसला तो यूट्यूब रे मु सर्च कली कि ओडिसा रो बेस्ट लैपटॉप सर्विस कोडी अछि कोन। तो फर्स्ट वीडियो आसला हमर सॉल्व पीसी तो तापरे मैप रे खोजिली आपण नंबर पाई कांटेक्ट करली व्हाट्सएप रे आपण को प्रॉब्लम बतैली आपण भल रे कांटेक्ट करले। तापरे मु संध्याळु काम सरी आसी पहुंचली 40 मिनिट्स रे प्रॉब्लम सॉल्व हो गेला जाउ छबे। कोन भाई असुविधा थिला आपण लैपटॉप रो? गेम स्टार्ट कले पूरा फ्रीज हो जाउतला प्रॉब्लम माने यूजेबल ही नथिला पूरा। आपण पूरा भल रे क्लीन कले तार तो केते डस्ट पड़छि हम देखि जे आउ थर्मल पेस्ट चेंज हैला लैपटॉप रो आउ किछि रे भी इशू अछि सेटा नेक्स्ट वीक को हबो आपण बखरे। अच्छा भाई एटा आपण को ब्रांड रो लैपटॉप और केतार बजट? एटा MSI Raider G77X i9 प्रोसेसर यार आउ 3080 Ti एटा 3.2 लाख कॉस्ट यार। तो मो MSI को ट्रस्ट न करी आपण को ट्रस्ट करछि काहे ना ऑफ कोर्स सर्विस क्वालिटी। थैंक यू भाई, थैंक यू सो मच। थैंक यू।